अभी कैसे ये साफ़ सफाई हो रहा है। देखो होममेड नज़ल से मिट्टी छोड़ रहा है, बढ़िया से मिट्टी छोड़ रहा है। ये देखो कैसे मिट्टी को कैसे छोड़ा रहा है। देखो मिट्टी छोड़ रहा है बढ़िया। फिर इसको साफ सफाई करके गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज फिर से सुबह सुबह एक नई ब्लॉग की शुरुआत हो चुकी है। अभी आज का काम है हमारा शेर को 855 शेर को उसको आज धुलाई करके बढ़िया से साफ करेंगे। उसके बाद उसमें डाला फिटिंग करेंगे। चलो शुरू करते हैं। तो अभी हमारे शेरबाजों को थोड़ा आगे लाएंगे, इसको धुलाई साफ करेंगे। तो आज फिर शंकर भगवान का नाम लेके नमः पार्वती पति हर हर महादेव। गाड़ी को धोने के लिए अभी मैं इसको होममेड नजर बनाया। जैसे देखो अभी कैसे ये साफ़ सफाई हो रहा है। देखो होममेड नज़ल से मिट्टी छोड़ रहा है, बढ़िया से मिट्टी छोड़ रहा है। ये देखो कैसे मिट्टी को कैसे छोड़ा रहा है। देखो तो मुट्ठी आ गया बाल्टी लेके। ये देखो मुट्ठी आ गया। अभी मुट्ठी भी मेरे साथ धुलाई का काम पे लगेगा। उसको कुछ चाहिए इसलिए धुलने आ गया गाड़ी को, शेर को। जाओ चलो जाओ। ये छोटू आ गया इधर। मार उठ के इधर साफ सफाई करने के लिए लग गया। आज शहर को पूरा चमका देंगे पूरा। ये देखो हमने बनाए होममेड नजल। कैसे चिकन मारा ये देखो हमारा न्यू कार वाशर कैसे गाड़ी को धो रहा है। ये देखो हमारा कैसे शेर पूरा धुल गया। इस तरह से पूरा कीचड़ हुआ पड़ा था, कैसे पूरा धुल गया शेर हमारा। ये देखो कैसे धुल गया पूरा। तो आज वही शंकर भगवान का नाम लेके नमः पार्वती पति हर हर महादेव। तो अभी शेर को देखो धुल गया। अभी उसको सूखने के लिए छोड़ते हैं, फिर इसका टायर चेंज करेंगे। तो और देखो आगे आगे क्या होता है। अभी ये देखो हमारा छोटू इधर बैठा है, बैठ के गाड़ी का धुलाई देख रहा है, कैसे गाड़ी धुल रहा है। और इधर मुटकी बैठ के रेंज साफ कर रहा है। ये देखो रेंज का सफाई कर रहा है मुटकी। ओ तेरी, मैं क्या आके देख रहा हूँ, मुटकी गाड़ी धुलाई करके आके पूरा तैयार हो गया। आपने देखा सुबह सुबह हमारा शेर को पूरा धुलाई किया था। मुटकी और मैं मिल के दोनों धुलाई किया था। अभी इसका बड़ा चक्का चेंज करेंगे क्योंकि कल डाला लग रहा है। इसका बड़ा चक्का को चलो चेंज करते हैं।
तो अभी ये चक्का का जॉग रोड टूट गया, खोल रहे थे, देखो टूट गया कैसे, ये गिर पड़ा है। अभी खुला नहीं है, सब खुल गया, एक बाकी है, एक बाकी है। अभी कहीं से देखते हैं, जॉग रोड का जुगाड़ करते हैं, फिर जॉग रोड ला के खोलते हैं। अभी इसको लेके चलते हैं, अभी एक जॉग रोड मिला है, एक दोस्त के पास से लेके आते हैं। अभी चल पड़ा वो दोस्त के पास जॉग रोड लाने के लिए। अभी जॉग रोड मिल गया, अभी चलते हैं खोल। अभी जॉग रोड तो लेके आया, ये भी बैंड है, थोड़ा देखते हैं इसमें काम बनता है या नहीं। इसमें बन गया था। आपने देखा कैसे बदलवाया, तो इसको ये खराब हो गया, ये वाला नट, ये इधर लगता है, यहाँ पे लगता है ये वाला इधर। तो इसको वापस चलते हैं, इसको बाजार जाते, बाजार से लेके आते, इसको फिर लगाते। अभी मैं नट लेके आ गया बाजार से, अभी फिर फिटिंग। अभी देखो गाड़ी का डाला चक्का पूरा दोनों साइड फिटिंग कर दिया। थोड़ा रात हो गया क्योंकि वो बोल्ट लाने जाना पड़ा बाज़ार में, आप देखोगे अभी ब्लॉग में। तो अब कल इसको डाला फिटिंग करेंगे और देखते हैं और क्या काम होता है रात तक। अभी काम ख़त्म नहीं हुआ। आज पूर्णिमा है, आज पूर्णिमा, अबीरा पूर्णिमा। आज क्या करते हैं, हमारा इधर धान की पराली को पूरा बड़ा करके लगा के उसको जलाते हैं, धान की पराली को। तो क्यों, तो गर्मी का अभी गर्मी आ रहा है इसलिए उसको जलाते हैं। किस लिए मुझे मेरे पता नहीं, मैं बताता हूँ आप लोगों को। पराली को ऐसे 3 तरह का लिख करके अभी देखो क्या करते हैं। अभी इसको अभी गोबर दे के उनको पवित्र किया जा रहा है। पूजा में तो केले का पत्ता लगता है, केले का पत्ता सजा के कुछ पूजा होगा। अभी पूजा चल रहा है। अभी फोटा अग्निदेव को स्मरण करके अभी आग लग रहा है। तो आज अबीरा पूर्णिमा, आज देखो कैसे आज सर्दी को बाय बाय बोलते हैं और गर्मी को आज स्वागत करते हैं। इसीलिए आज सूर्यदेव अग्नि का जन्मदिन है।
इसलिए इसी वजह से इसको मनाया जाता है। तो अभी इसको पूरा ख़त्म होने के बाद इसका अंदर मतलब गर्मी में घुमरिया ना निकले, इसका अंदर टूटी फूटी चाल को फेंकते हैं। और मतलब रोग मान्यता है, ऐसे हमारा उड़िया में तो मान्यता है कि मतलब इसमें बैगन आलू वगैरह फेंक के खाया जाता है। तो उसके वजह से शरीर में रोग ब्याध कम होता है, ऐसे हम लोगों का मान्यता है। तो अभी सब देखने के लिए गांव के सब लोग आके पहुंच गए। अभी सब गांव में सब आके पहुंच गए। अभी छोटे बड़े सब आके पहुंच गए। अभी ये ख़त्म हो जाने के बाद अभी प्रसाद खा के फिर घर चलेंगे सब। अभी ये अग्निदेव जी का प्रसाद आ गया। तो अभी ये प्रसाद आ गया, प्रसाद खा लिया, अभी घर चलते हैं। देखो गांव में कितना सारे लोग आए हैं प्रसाद खाने के लिए। ये बुड्ढा किस उड़ उड़ उड़